ये फरीदाबाद एनआईटी विधानसभा का वीडियो है। 60 फीट रोड, यहाँ पर बारिश के बाद हमेशा जल भराव हो जाता है। बहुत ही बुरे हालात हो जाते हैं इस रोड के। यहाँ पर इतना पानी जमा हो जाता है, ये नहर जैसा लगने लगता है। आप लोग देख सकते हैं वीडियो में किस तरह एक ऑटो को धक्का देकर कुछ लोग ले जा रहे हैं। बच्चे पानी में खेल रहे हैं। क्या करें, इतना पानी भर गया है कि बच्चे खुद को पानी में खेलने से नहीं रोक सकते। दुकानें डूब गई हैं, दुकानों में पानी घुस गया है। तो यहाँ पर पानी की निकासी की व्यवस्था नहीं है, इसीलिए ये समस्या है। अगर ये समस्या दूर हो जाए तो जनता को राहत मिल जाएगी।